अभी फ्रेंड्स हमारे सामने जी एक हायर का जो सिंपल एसी है, यानी कि नॉन डीसी इन्वर्टर एसी, इसका पीसीबी है जो रिपेयरिंग के लिए आया है। और इसमें क्या फ़ॉल्ट है वो मैं आपको बताता हूँ कि जो इसका रिमोट है वो इस पर काम नहीं कर रहा है। तो देखें, ये रहा जी इसका रिमोट, और ये सिंपल एसी है, लेकिन इसका रिमोट काम नहीं करता। तो क्या मसला आ रहा है कि स्विच से ऑन ऑफ करना पड़ता है, जो कि एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। तो आज के दौर में तो हर बंदा चाहता है कि जितनी ज़्यादा आसानी हो सके उतना ही अच्छा है। तो चलें अभी इसको ठीक करते हैं और देखते हैं कि इसमें क्या मसला है। और एक बात और कि मेरे पास आने से पहले यहाँ पे किसी वर्कशॉप में गया ये ठीक होने के लिए, और देखें यहाँ पे इस पर काफ़ी ज़्यादा काम हुआ है। किसी ने बहुत ज़्यादा इसमें जो है वो इसके सोल्डरिंग को ठीक करने की कोशिश की है कि शायद हो सकता है किसी जगह पे कोई तार जो है वो डैमेज होगी, तो इस वजह से उन्होंने इसको रिपेयर किया है, लेकिन फिर भी इसकी रिपेयरिंग नहीं हो सकी है। तो अब हम इसको रिपेयर करते हैं और चेक करते हैं कि यहाँ पे किस चीज़ का फॉल्ट है। तो सबसे पहले तो यहाँ पे इसको हम ऑन कर लेंगे और हम चेक करेंगे क्या वाकई ऐसा हो रहा है। अब यहाँ पे हम इसको ऑन कर लेंगे, तमाम सेटिंग मैंने कर ली है। तो देखें, इसके साथ ट्रांसफार्मर लगा दिए क्योंकि इसका अपना ट्रांसफार्मर साथ नहीं आया था। तो अब यहाँ पे हम इसको लगा देंगे और ये देख सकते हैं कि इसकी तीनों लाइट्स जो हैं वो जल गई हैं। ये कुछ देर के लिए जलेंगी और ये बंद हो गई। अब यहाँ पे क्या है कि हम इसको पहले, क्योंकि इसका रिमोट ठीक नहीं है, तो हम इसके जो एमरजेंसी स्विच है या ऑन ऑफ स्विच है वहाँ से ऑन करेंगे इसको। और ये देखें जी, इसकी जो रेड लाइट है वो जल गई है। अब हम क्या करेंगे कि इसको इसके रिमोट से ऑफ़ करेंगे। तो इस वक्त देखें रिमोट ऑफ़ है और इसको हम दोबारा प्रेस कर देते हैं। तो देखिए ऑन हो गया, और दोबारा से हम इसको कर लेते हैं ऑन ऑफ ऑन ऑफ ऑन ऑफ। तो ये जी रिमोट इस पर काम नहीं कर रहा है। तो अभी हम चेक कर लेते हैं कि इसमें ऐसा क्या मसला है। अब यहाँ पे देखें, ये है जी इसका डिस्प्ले, और इसमें देखें ये IR सेंसर लगा होता है, और आप देख सकते हैं। और ये IR सेंसर जो है ये रिस्पॉन्सिबल होता है जी ये सारे सिग्नल्स को कैच करने के लिए, और आगे माइक्रो कंट्रोलर को जो है वो शिफ्ट करता है ये तमाम प्रोग्राम जो होता है। लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अब किसी ने काम किया है जी इसके PCB में बहुत ज़्यादा, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि उसमें फॉल्ट नहीं है। आप देख सकते हैं यहाँ पे एक कैपेसिटर लगा हुआ है इसके साथ, और ये कैपेसिटर जो है मुकम्मल तौर पे रस्टी हो चुका है। इसके ऊपर जंग लगा हुआ है, और ये जो IR है इसके ऊपर भी जंग है। अब इसको हम नीचे से भी खोल लेते हैं, तो देखते हैं कि इसके नीचे क्या चीज़ है, क्योंकि इसके नीचे भी मुझे शक हो रहा है कि बहुत ज़्यादा जंग है। और इसकी सफाई कर लेते हैं और इसके कैपेसिटर को, और अगर हो सके तो IR सेंसर को भी चेंज कर देंगे। तो देखते हैं फिर ये क्या होता है जी। तो इसके बाद ये ठीक हो जाएगा, मुझे उम्मीद है। अब यहाँ पे जी हमने इसके डिस्प्ले को बैक से खोल लिया है, और देख सकते हैं कि ये फुल ऑफ रस्ट है। तो सबसे पहले तो हम इसकी रस्ट को साफ़ करेंगे, इसकी सफाई करेंगे, क्लीनिंग, और क्लीनिंग के बाद फिर इसको ये पार्ट्स चेंज करते हैं और इसको चेक करते हैं कि क्या ये काम कर रहा है कि नहीं। लेकिन अगर इसके बावजूद भी काम नहीं कर रहा तो फिर आगे इसके जो सर्किट है उसको चेक कर लेंगे। यहाँ पे तो ये PCB जो है वो बिल्कुल ठीक हो चुका है, और इसमें अभी कोई मसला नहीं रहा है क्योंकि इसको मैंने ठीक कर दिया है। लेकिन कैसे ठीक किया वो भी मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले तो इसके मैं पार्ट्स आपको बताता हूँ कि मैंने पार्ट्स कौन कौन से चेंज किए हैं, और फिर मैं बताता हूँ आपको कि इसमें हुआ क्या मसला था और मैंने इसमें क्या किया। तो देखें, ये इसका PCB ये डिस्प्ले है। तो डिस्प्ले में इसका देख सकते हैं आप IR सेंसर तो मैंने चेंज किया ही, जो कि मैंने आपको दिखाया था कि बहुत ज़्यादा सेंसर वो था, रस्ट लगी हुई थी। इसके अलावा इसका कैपेसिटर बहुत ज़्यादा रस्टी था, वो भी मैंने चेंज कर दिया। अब यहाँ पे क्या हो रहा था कि इसके जो है देखें, यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ कि ये इसका जो सेंटर वाला पॉइंट है ये इसका ग्राउंड होता है, और ये इसका इस तरफ वाला जो है ये VSS है, यानी कि यहाँ पे 5 वोल्ट आने चाहिए। और ये इस तरफ जो है इसका जो लेफ़्ट साइड पे है ये इसका आउटपुट है, और यहाँ से फिर ये सेंसर जो है वो सिग्नल देता है माइक्रो कंट्रोलर को। तो इस तरह से ये काम करता है। और IR पर जो है वो कभी मौका मिला तो और जो है वो एक मुफस्सल वीडियो ज़रूर बनाऊंगा और आपको बताऊंगा कि ये कैसे काम करता है। अब यहाँ पे हो क्या रहा था वो मैं आपको बता देता हूँ, और किस वजह से ये काम नहीं कर रहा था। और किसी ने ट्राई तो बहुत की थी इसको ठीक करने के लिए, लेकिन ठीक ना कर सके। तो अभी मैं आपको बताता हूँ कि हो क्या रहा था यहाँ पे जी। तो देखें, इस PCB को हम यहाँ पे पकड़ लेते हैं। अब यहाँ पे आप कहेंगे कि हमने तो चेक ही नहीं करवाया कि ये ठीक है कि नहीं। तो चलिए मैं लास्ट में आपको चेक करवाता हूँ कि ये ठीक है कि नहीं। तो इस वक्त तो मैं दूर से कर लेता हूँ ऑन, और ये मैंने ऑन कर दिया है, लेकिन एक दफ़ा फिर मैं आपको लास्ट में ये चेक करवा दूँगा। तो अब यहाँ पर देखें, मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ तो आपको मैं दिखाता हूँ कि यहाँ पर मसला क्या था। तो देखें, नॉर्मली जो है
मैंने जैसे कि आपको बताया इसका इनपुट आउटपुट, तो इसका ये देखें एक ट्रांजिस्टर यहाँ पे लगा हुआ है, तो ये NPN ट्रांजिस्टर है। तो यहाँ से देखें 5 वोल्ट आ रहे थे और ये इसका ग्राउंड है। तो जब मैंने इसको चेक किया तो यहाँ पे 5 वोल्ट मौजूद थे। तो जब मैं यहाँ पे आउटपुट पे देखता हूँ, आउटपुट पे 5 वोल्ट मौजूद थे, लेकिन जो IR सिग्नल है उसको भी 5 वोल्ट चाहिए। तो यहाँ पे 2 रेजिस्टेंस लगी हुई हैं 331 की और तकरीबन 23 किलो ओम्स की लगी हुई थी, लेकिन अभी मैंने 22 किलो ओम्स की लगा दी है। तो ये जो रेजिस्टेंस थी, यहाँ से जब मैं इसका इनपुट पे मैं चेक करता था वोल्टेजेस, तो देखें अभी यहाँ पर 4.70 वोल्ट आ रहे हैं, लेकिन पहले यहाँ पे वोल्टेजेस थे वो मौजूद नहीं थे। और यहाँ पे ये रेजिस्टेंस जो है ये बिल्कुल ठीक लग रही थी। तो ये 330 ओम्स की रेजिस्टेंस है, जो कि बिल्कुल ऐसे लग रहा था मीटर से कि बिल्कुल ठीक है। लेकिन जब मैंने इसको चेंज किया तो ये बिल्कुल ठीक हो गया, क्योंकि वोल्टेजेस यहाँ पे नहीं आ रहे थे, यहाँ तक इसके जो NPN है ये यहाँ पे वोल्टेजेस निकाल रहा था। तो इसका मतलब था कि ये रेजिस्टेंस ख़राब है, और इनमें से दोनों को मैंने चेंज कर दिया है, तो अभी ये बिल्कुल ठीक हो गया। अभी मैं इसको आपको दूसरी साइड से मैं दिखा देता हूँ कि ये कैसे काम कर रहा है, और मैं आपको चेक भी करवा देता हूँ। और देखें मोटर भी इसकी हमने यहाँ पे लगाई हुई है, तो देखें ये इसकी ब्लोअर मोटर भी काम कर रही है इस वक्त। और ये देखें इसकी लाइटें मैं आपको दिखा देता हूँ। तो मैं इसको ऐसे करके तो इसको लगा दूँगा, और ये देखें जी बंद हो गया। ये देखें जी यहाँ से भी बंद हो गया। जब मैं इसको ऑन किया तो देखें ये ऑन हो गया, तो ये लाइट भी ऑन हो गई है, और यूँ ये अपना फंक्शन करना शुरू कर दिया। और ये PCB इस वक्त जो रिमोट काम नहीं कर रहा था वो ठीक हो गया जी।